بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری عزت دار ماں اور بہنیں، معزز حاضرین کرام، بزرگان ملت، میرے نوجوان ساتھیوں، ڈومری اسمبلی حلقے کے مجلس اتحاد المسلمین کے صدر مولانا عبد المبین رضوی صاحب، خطب الدین صاحب، جھارکھنڈ پردیش کے مجلس اتحاد المسلمین کے صدر محترم جناب حبان ملک صاحب، میرے غیور نوجوان ساتھیوں، عزیز دوستوں اور بزرگوں، آج کے اس انتخابی جلسے میں آپ تمام نے شرکت کی، آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں پر آ کر اس انتخابی جلسے کو کامیاب کیا. میں آپ کا دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں ساتھ ہی ساتھ جہاں پر آپ یہاں پر آئے، اور یقیناً آپ کی موجودگی نہ صرف مجھے بلکہ مولانا عبد المبین رضوی صاحب کے بھی حوصلوں کو بلند کرتی ہے، وہیں پر میں یہ بات کا ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ آج کے اس جلسے میں ہماری ایک بہن بھی شرکت کر رہی ہے، جو اس امید پر اس جلسے میں آئی ہے کہ اس کے شوہر کو، اس کے پتی کو، جس کا نام مبارک انصاری تھا، جس کو 2 نومبر کے دن ظالموں نے پیٹ پیٹ کر اس کا قتل کر دیا، وہ اس امید پر آئی ہے کہ ہمارے جلسے سے ان کے مرحوم شوہر کے بارے میں، ان کے انصاف کے لیے یہاں پر مجلس اتحاد المسلمین جدوجہد کرے گی. میں ہماری بہن کو اور مرحوم مبارک انصاری صاحب کی بیوہ کو یہ تہ خون دیتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم ضرور آپ کے غم میں شریک ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہماری یہ کوشش ہوگی کہ آپ کو انصاف ملے اور وہ تمام ظالموں کو اللہ سبحانہ و تعالی ان کو کیفر کردار تک پہنچائے، اور ہم یہ پوری کوشش کریں گے کہ قانون ان کو سزا دلائے تاکہ وہ جیل میں اپنی ماں باقی زندگی گزار سکیں. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، جھارکھنڈ کی اس سرزمین پر پچھلے 5 سال سے بی جے پی کی سرکار رہی. 5 سال قبل جھارکھنڈ کی عوام نے بی جے پی کو حکومت بنانے کا موقع دیا، اور بی جے پی نے 5 سال حکومت کا موقع جو ان کو ملا اس کو صحیح استعمال نہیں کر پائے، بلکہ جو موقع بی جے پی کو ملا، بی جے پی نے جھارکھنڈ میں کوئی وکاس نہیں کیا. اور یہ افسوس کی بات ہے کہ 5 سال میں بی جے پی کی سرکار میں ایسے کئی موب لنچنگ کے واقعات پیش آئے، اور بی جے پی ان موب لنچنگ کے واقعات کو روکنے میں سراسر ناکام ثابت ہوئی. افسوس اس بات کا بھی ہے کہ کئی مہیلاؤں پر، خواتین پر جادو ٹونا کے جھوٹا الزام لگا کر ان کو بھی مار اور پیٹ کر ان کی جان لے لی گئی. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ جو موب لنچنگ کے واقعات آج جھارکھنڈ کی ریاست میں پیش آئے، آپ دیکھیں گے کہ چاہے کوئی سیاسی پارٹی ہو مجلس اتحاد المسلمین کو چھوڑ کر، جھارکھنڈ مکتی مورچہ کے انتخابی جلسے میں موب لنچنگ کا ذکر نہیں ہوتا، جے وی ایم کے انتخابی سبھاؤں میں موب لنچنگ کا ذکر نہیں ہوتا، کسی جے ایم ایم یا کانگریس کے لیڈر کی زبان پر علیم الدین اور تبریز انصاری کا نام نہیں آتا. بی جے پی تو اپنے انتخابی سبھاؤں میں
मॉब लिंचिंग का जिक्र इसलिए नहीं कर सकती क्योंकि उन्होंने ही उसकी सरपरस्ती की और उन्हीं के अख्तदार में ये तमाम वाकयात पेश आए। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, इख्तदार जब किसी को मिलता है तो संविधान उनसे इस बात का मुतालबा करता है कि इंसान की जान की उसकी जिंदगी की हिफाजत की जाए, इंसान की जान को बचाया जाए। ये हमारे संविधान का फंडामेंटल राइट है, बेसिक स्ट्रक्चर का हिस्सा है। और जो सरकार किसी इंसान को सिर्फ उसका जुर्म यह होता है कि गरीब है, आदिवासी है, दलित है, मुसलमान है या महिला है, अगर उनकी जान नहीं बचाती तो वो सरकार को दोबारा हुकूमत करने का कोई हक नहीं मिलना चाहिए। और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला झारखंड में अब दोबारा बीजेपी की सरकार नहीं बनेगी और झारखंड की आवाम बीजेपी को यहाँ से एक जमहूरी तरीके से उनको शिकस्त देगी और यहाँ से उनको निकाल कर फेंक देगी। बताइए मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, अलीमुद्दीन अंसारी को मारा गया, गाड़ी से निकालकर उसकी वीडियोग्राफी की जाती है और अलीमुद्दीन अंसारी को पीट पीट कर उसकी जान ले ली जाती है। हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री जनाब नरेंद्र मोदी हर बार कहते हैं कि सबका साथ सबका विकास। हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री कहते हैं कि मेरी नजर में सिर्फ एक ही किताब है, वो संविधान की किताब है। हम हिंदुस्तान के वजीर आजम से जानना चाहती हैं कि आप अपनी जबान तो बड़ी तेज चलाते हैं और सबका साथ सबका विकास की आप एक रिकॉर्डिंग लगाकर बैठ चुके हैं। ये गाना हम पिछले 5.5 साल से सुन रहे हैं कि सबका साथ सबका विकास, मगर आखिर क्या बात है कि जिस रियासत में आपकी सरकार थी वहां पर जब अलीमुद्दीन अंसारी को मारा गया, आपकी सरकार की तरफ से क्या इकदाम किए गए? हिंदुस्तान के वजीर आजम ये भी कहते हैं कि मैं मुस्लिम महिलाओं से इंसाफ करना चाहता हूं और मैंने मुस्लिम महिलाओं के इंसाफ के लिए 3 तलाक का कानून बनाया। हम वजीर आजम से पूछना चाहते हैं कि अगर आप 3 तलाक का कानून मुस्लिम महिलाओं को उनका तहफ़ करने के लिए, उनको मजबूत बनाने के लिए, उनको इंसाफ दिलाने के लिए किया, तो क्या ये बात सच नहीं है मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी इज्जतदार और माँ और बहनों, कि जब अलीमुद्दीन अंसारी को मारा जा रहा था, उसकी वीडियोग्राफी की जा रही थी और जब उसके बाद उसका कत्ल हो गया और कोर्ट ने उन तमाम मारने और पीटने वाले जालिमों को, कोर्ट ने उनको सजा दी, उनको खातिल करार दिया, हाई कोर्ट से जब उनकी बेल हो गई और जब वो जेल से निकले, तो क्या ये बात सच नहीं है हिंदुस्तान के वजीर आजम कि आप ही के कैबिनेट के एक वजीर, मुखामी रुकने पार्लिमान उस जगह के, उस मुकाम के जनाब जैन सिन्हा साहब ने खातिलों का इस्तकबाल किया और खातिलों के गले में फूल माला डाली? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी माँ और बहनों, थोड़ी देर के लिए आप अपने दिल पर जोर डाल कर सोचो कि अलीमुद्दीन अंसारी की बहन बेटी जो हमारी बहन है, वो जब ये नज़ारा देखी होगी टीवी पर कि मोदी जी की कैबिनेट का एक वजीर मेरे पति के खातिलों का इस्तकबाल कर रहा है और उनके गले में फूल का माला डाल रहा है, क्या गुजरी होगी उस महिला पर? थोड़ी देर के लिए भूल जाओ कि अलीमुद्दीन मुसलमान था, सिर्फ इतना ही सोचो कि उसका एक इंसान था और उसकी जान किस लिए ले ली गई? कोई वजह नहीं, सिर्फ शक की बुनियाद पर पूरे देश में गाय की मोहब्बत के नाम पर खातिलों का टोला तैयार हो चुका है। जो ये समझता है कि उनको इख्तियार कानून दे चुका है, वो किसी भी मासूम इंसान को रोक कर मार सकते हैं, पीट सकते हैं, उनके वो लाइसेंस दे दिया गया कि किसी को कत्ल कर दिया जाए। हिंदुस्तान के संविधान में किसी को भी किसी की जान लेने का इख्तियार नहीं है। अगर कोई पुलिस अफसर वर्दी में है, उसको भी अख्तियार नहीं है किसी का जान लेने का।
जान लेने का काम या किसी को जान अगर लेना है तो कोर्ट फैसला करता है कि इसको फांसी के फंदे पर ठहरा दिया जाए। किसी इंसान को इजाजत नहीं देता संविधान कि वो कानून को अपने हाथ में ले। मगर झारखंड की सरजमीन पर ऐसा एक टोला तैयार हुआ जो हर एक को, हर इंसान को जिससे वो नफरत करता था, जिसके नाम से उसको नफरत थी, जिसके मजहब से उससे नफरत थी, जिसके चेहरे से उसको नफरत थी, महिलाओं को से नफरत थी, तो यहां पर मॉब लिंचिंग कर दिया गया। सोचो थोड़ी देर के लिए, कलीमुद्दीन अंसारी की पत्नी पर, हमारी बहन पर, उसकी बेवा पर क्या गुजरी होगी। और ये अफसोस तो इस बात का है, कलीमुद्दीन अंसारी की जान ले ली गई और उसके चंद महीनों के बाद या चंद वक्त के बाद अलीमुद्दीन अंसारी का बेटा बीमार हुआ, तो कसमपुरसी की वजह से, गरीबी और मुफलिसी की वजह से उसका बेटा अस्पताल में मर जाता है, क्योंकि हमारी बहन के पास उसके बेटे का इलाज करवाने के लिए पैसे नहीं है। जिस औलाद से, जिस बेटे से अपने बाप का साया उठ जाता है, वो यकीनन यतीमी का शिकार हो जाता है। बेटा भी मर गया, बाप शौहर भी मर गया, आज अलीमुद्दीन अंसारी, उसकी बीवी और उसकी बेटी जिंदा है। कौन लड़ेगा उनके इंसाफ के लिए? क्या तुमने कभी सुना कांग्रेस के सभाओं से? क्या तुमने कभी सुना झारखंड मुक्ति मोर्चा के सभाओं से? क्या तुमने कभी सुना जेवीएम के सभाओं से अलीमुद्दीन अंसारी की गम और उसके खानदान की दास्तान को? तो फिर आखिर क्या वजह है कि किस बुनियाद पर, जब हर कोई जनता के दरमियान में आकर कहता है कि हमको वोट दो, हमको वोट दो, हम तुम्हारा साथ देंगे, वोट देना है जरूर दो, यह आपका जमहूरी हक है, मगर जब तुम जिसको वोट दोगे तो अपने दिलों पर जोर डालकर सोचो, अपने दिमागों पर जोर डालकर अपने आप से सवाल करो कि जो मैं जिसको वोट दे रहा हूं, जिस पार्टी को वोट दे रहा हूं, क्या वो कमजोरों का साथ देंगे, क्या वो मजलूमों का साथ देंगे या फिर जालिमों का साथ देंगे? हरगिज उन उम्मीदवार को और उस पार्टी का साथ मत दो, मेरी माँ और बहनों, मेरे अजीज दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, जो जालिमों का साथ देती है। इख्तदार जैसा ही मिल जाता है, मजलूमों और कमजोरों का साथ देने के बजाय तारीख बताती है कि सत्ता मिलने के बाद सिर्फ जालिमों का साथ दिया जाता है। आज अलीमुद्दीन अंसारी की दास्तान को भुलाने की कोशिश की जा रही है। मैं जब पहली मर्तबा रांची को आया था, वहां रांची के गांधी मैदान पर जलसा हुआ और दूसरे दिन मुझसे हब्बान मलिक ने कहा कि सर, आपको एक खानदान से, परिवार से मिलना है, और बताया कि तबरेज अंसारी की बेवा आई है। मुझसे बताया गया कि तबरेज अंसारी के भाई आए हैं। मैंने फौरन उनसे मुलाकात की और वह तबरेज अंसारी की दास्तान से आप वाकिफ हैं कि एक बच्चा गरीबी की वजह से झारखंड से निकलकर पूना चले जाता है। जिस तरह आज यहां के विधानसभा में बसने वाले नौजवान अपनी गरीबी और अपना पेट काटने के लिए मुंबई की सड़कों पर, मुंबई शहर में मेहनत कर रहे हैं, उसी तरह तबरेज पूना चला गया। जब वापिस आया, शादी हुई, और शादी हो के एक या डेढ़ महीना, एक महीना भी नहीं हुआ था, चोरी के इल्जाम में, जिस तरह मुबारक अंसारी को चोरी के इल्जाम में पकड़कर मारा गया, इसी तरह तबरेज को भी चोर कहकर मारा और पीटा गया। और जब तबरेज ने, जब तक अपना नाम तबरेज नहीं बताया, मारने वाले जालिम यकीनन शयातीन थे, उन्होंने जब उसकी जबान से सुना कि उसका नाम तबरेज है, तो तबरेज को और मारा और पीटा, और उसके बाद पुलिस ने उसको पुलिस स्टेशन लेकर गई और सीधा जेल को भिजा दिया, और जेल में एक दिन या दो दिन के अंदर तबरेज की मौत हो गई। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई तो मालूम हुआ कि तबरेज के सर के अंदर दो फ्रैक्चर हो चुके थे, इतना मारा गया तबरेज को, इतना मारा गया तबरेज को। जब हम तबरेज की बेवा से मुलाकात किए तो उस ग्रुप में, उस वफद में एक महिला थी जिसने मुझसे कहा कि असदुद्दीन ओवैसी, तबरेज को भूलना नहीं। मेरी आंख में आंसू आ गए। जिसका बेटा मर गया, जिसका शौहर कत्ल कर दिया गया, आज बेबसी का आलम यह है कि जिनकी आंखों के सामने उनका नौजवान बच्चा मर गया, वो बेबसी के आलम में कह रहे हैं कि कम से कम तबरेज को याद रखना। क्या तुमको तबरेज याद रहेगा या नहीं रहेगा मुझे नहीं मालूम, मगर मुझे तो तबरेज याद रहेगा।
मुझे मुबारक अंसारी याद रहेगा, मुझे नियामुद्दीन अंसारी याद रहेगा, मुझे झारखंड में हर एक आदिवासी दलित और महिलाओं को जिनको मॉब लिंचिंग के जरिए मार दिया गया मुझे जिंदगी भर याद रहेंगे। इसलिए कि ना इंसाफी है, जुल्म है, किसी को इख्तियार नहीं है किसी का जान लेने का, इख्तियार कानून का काम है। और अगर कोई इस तरह का काम करता रहेगा कि जाने जा रही हैं और हिंदुस्तान के वजीर आजम ये समझते हैं कि मैं सेकुलर हूं, हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री अपनी जबान से ये अल्फाज दोहराना नहीं भूलते कि सबका साथ सबका विकास, नहीं मिस्टर मोदी, आप सिर्फ जबानी खर्च अदा करते हैं सबका साथ सबका विकास का नाम लेकर। आपके दौरे इख्तदार में, आपके ज़ेर क़यादत रियासतों में इतने मॉब लिंचिंग के वाकयात हुए कि शायद ही आजादी के बाद इतने ज्यादा मॉब लिंचिंग के वाकयात हुए होंगे। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, लोग मुझसे कहते हैं कि बीजेपी की सरकार है, अगर यहां पर कोई और सरकार आ जाए तो शायद ये वाकयात रुक जाएंगे। नहीं मालूम मुझे, मगर मुझे इतना मालूम कि अगर यहां से मौलाना रिजवी कामयाब होंगे, यहां के विधायक बनकर जाएंगे, और अगर झारखंड के इस असेंबली के इंतखाबात में मंजलिस के अगर इंशाल्लाह 3-4 एमएलए जीत कर जाएंगे, तो मुझे यकीन है कि ये जो लोग जो मॉब लिंचिंग करते हैं इसलिए करते हैं कि उनको मालूम कि बीजेपी की सरकार है या किसी और की सरकार है, वो ये समझते हैं कि जो चीफ मिनिस्टर होगा वो हमको कुछ नहीं करेगा, वो हमारा सैया होगा और हमारा साथ देगा। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आज हिंदुस्तान की जमहूरियत की तल्ख हकीकत यह है कि जब तक आप अपने वोट से अपने भाई को, अपनी बहन को, अपने नुमाइंदों को कामयाब नहीं करेंगे, आपके जुल्म की दास्तान खत्म नहीं होगी बल्कि जुल्म बढ़ता जाएगा। जमहूरियत की तल्ख हकीकत यह है मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों कि तुमको अपने वोट से अपने नुमाइंदों को कामयाब करने का वक्त आ गया। बताओ मेरे भाई, अगर मेरी बात में अगर झूठ है तो उसका यकीन मत करो, मैं तुम्हारे सामने सच्चाई को बयान कर रहा हूं। और सच्चाई यही है कि पार्लियामेंट के चुनाव में हम नहीं लड़े इलेक्शन, मगर इसके बावजूद भी इतनी बड़ी तादाद में कैसे झारखंड से बीजेपी के एमपी कामयाब हो गए। सोचो आप, क्या तुमने बीजेपी को वोट दिया था? फिर तुमने किसको वोट दिया? कांग्रेस को दिया, जेएमएम को दिया होगा ना, तो फिर कहां गया तुम्हारा वोट? कहां गई तुम्हारी वोट की कीमत? कहां गई तुम्हारी वोट की अहमियत? कहां गया तुम्हारा वजन? कहां गया तुम्हारी ताकत? कहां गया तुम्हारा दबदबा? सब खत्म होकर रह गया। और तुम ये समझते हो कि हम बड़े ताकतवर हैं? नहीं, तुमको कमजोर बना दिया गया और कमजोर बना दिया जाएगा। मैं तुम्हारे दरमियान में इसलिए आया हूं कि मैं अपनी शोहरत या अपनी मकबूलियत के लिए नहीं आया हूं, मैं यहां पर अपनी लीडरशिप मनवाने के लिए नहीं आया हूं, मैं तुम्हारे दरमियान में इसलिए आया हूं कि अब दोबारा जहां पर हम जब जिंदा अल्लाह रखेगा तो हम दोबारा ये ना देखें कि हमारी कोई बहन बेवाह हो गई मॉब लिंचिंग के नाम पर। मैं तुम्हारे दरमियान में इसलिए आया हूं कि मैं ये दोबारा नहीं देखना चाहता कि तबरेज अंसारी को मार दिया गया और हमारी बहन जिसके हाथों की मेहंदी नहीं उतरी बेवाह हो गई। मैं तुम्हारे दरमियान में इसलिए आया हूं कि तुम्हारे इस विधानसभा में जो आईटीआई है, जो 7 साल पहले खोला गया, 7 साल में एक टीचर वहां पर काम करता है, अरे बताओ इससे बड़ा धोखा क्या हो सकता है इस विधानसभा के रायदेहंदों को कि एक आईटीआई है और एक टीचर है, यहां पर अस्पताल नाम का अस्पताल है, वहां पर मरीजों का इलाज नहीं होता बल्कि मरीज को ले जाना एक कब्रस्तान को ले जाने के बराबर उनकी मौत हो जाती है। बताओ ये तमाम मसाइल को हल करना है, स्कूल की जरूरत है, कॉलेजेस की जरूरत है, यकीनन हो सकता है ये सब, ये उस वक्त हो सकता है जब तुम रिजवी साहब को कामयाब करोगे, जब तुम रिजवी को कामयाब करोगे, मौलाना रिजवी को आप कामयाब करेंगे तो इनकी जबान पर, इनकी जबान पर जेएमएम का डर नहीं होगा, इनकी जबान पर किसी दूसरी पार्टी का खौफ नहीं होगा, बल्कि जो कोई भी चीफ मिनिस्टर बनेगा चाहे कोई भी बनो हमको उससे मतलब नहीं है, हमको इस बात से मतलब रहेगा कि हमसे इंसाफ होना चाहिए, हमको हमारा हक मिलना चाहिए, हमारे विधानसभा में स्कूल बनना चाहिए,
आईटीआई में टीचर होने चाहिए, लॉ एंड ऑर्डर अच्छा होना चाहिए, किसी इंसान की दोबारा झारखंड में मॉब लिंचिंग ना हो। ऐसे विधायक को, ऐसे एमएलए को आपको कामयाब करना है जो असेंबली में जाकर भी बेबाक तरीके से वक्त के चीफ मिनिस्टर की आंख में डालकर कह सके कि अब नाइंसाफी हम होने नहीं देंगे, अब बराबरी का वक्त है, हिस्सेदारी का वक्त है, हमको हमारा हिस्सा मिलना चाहिए। ये बात कौन करेगा? क्या ये बात करेगा कोई बीजेपी का विधायक? क्या ये बात करेगा कोई जेएमएम का विधायक? क्या ये बात करेगा कोई जेएमएम का विधायक? नहीं करेगा। इसलिए नहीं कर सकता कि उनकी पार्टी उनको इजाजत नहीं दे सकती। अरे इलेक्शन के दौरान में इनकी जबान पर तबरेज और अलीमुद्दीन और मुबारक का नाम नहीं आता। डरते हैं, इसलिए डरते हैं कि अगर इनका नाम ले लिया जाए तो फिर हमको वोट नहीं मिलेगा, हमको वोट नहीं मिलेगा, इसलिए तुम हमको इस्तेमाल करते हो, हम तुम्हारे दर के गुलाम नहीं है। अब वो भीख मांगने का वक्त खत्म हो चुका है, अब बराबरी का वक्त आ चुका है। अब मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन इन लोगों की आंख में आंख डालकर संविधान में जो हमको हकूक दिए गए उन हकूक को हम हासिल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मेरे भाई, अपने जज्बात पर कंट्रोल करो। तुम सिर्फ नारे मार मार कर ये समझते हो कि तुमने हक अदा कर दिया। हमारा हक अदा उस वक्त होगा जब हमारी पार्टी के नुमाइंदे कामयाब होंगे, और कामयाब होकर जब विधानसभा में जाएंगे तो मैं भी तुम्हारे दरमियान में आकर नारा लगाऊंगा। मगर हम ये समझते हैं कि नारा लगाने से, ताली बजाने से हम अपना काम कर दिए, नहीं, तुमको जाकर वोट डालना पड़ेगा, अपना वोट डालना पड़ेगा, अपने खानदान का वोट डलवाना पड़ेगा, अपने महल्ले, अपनी बस्ती, अपनी गांव, अपने शहर को मजलिस के हक में वोट डलवाना पड़ेगा, तभी जाकर ये हमारे जज्बात की सही तर्जुबानी होगी। और डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। जो लोग कहते हैं कि मजलिस पर इल्जाम लगाते हैं कि मजलिस जब इलेक्शन लड़ती है तो वोट डिवाइड करना के मकसद से आती है, मेरे भाई, मैं किसी को डिवाइड करने नहीं आया हूं, मैं किसी को तोड़ने नहीं आया हूं। मेरी जिंदगी का मकसद एक ही है कि दिलों को मिलाया जाए। और दिल कब मिलेंगे? क्या कोई मुशायरा करने से दिल मिल जाएंगे? क्या कोई कौमी यकजहती का नारा लगाने से दिल मिल जाएंगे? दिल उस वक्त मिलेंगे जब इंसाफ होगा, दिल उस वक्त मिलेंगे जब हकदार को उसका हक मिलेगा, तब जाकर दिल मिलेंगे। वरना ये दिल को बहलाने की बातें हम 70 साल से सुन रहे हैं, मेरे कान पक चुके हैं इस मुनाफिकत की गुफ्तगू से। अब मैं तैयार नहीं हूं इस तरह की गुफ्तगू सुनने के लिए। मुझे मेरा हक चाहिए। मैं तुमसे ये नहीं कह रहा हूं कि तुम आसमान पर जाकर तारे तोड़ कर ला कर दो। मैं इस बात का मुतालबा तो नहीं कर रहा हूं कि चांद की जमीन की मिट्टी लाकर मुझे दो। मैं तुमसे ये तो नहीं कह रहा हूं कि समंदर की तह में जाकर वहां की खाक या मोती लाकर दो। मैं तुमसे सिर्फ इतना ही बोल रहा हूं कि भारत का संविधान जिसको बाबा साहिब अंबेडकर ने बनाया, उस संविधान में हमको कानूनी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स दिए गए, वो हुकूक हमको दो। हमको इंसान की तरह देखो, हमारी इज्जत करो, हमको हमारा मुकाम दो। और ये कब होगा? जब भीख मांगने से कोई देता नहीं है। तुमको इतनी ताकत अल्लाह ने दी है कि अगर तुम खड़े हो जाओगे तो तुम अपना हक छीन भी सकते हो। ये काम हमको करना है मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों। हिंदुस्तान की जमहूरियत, मैं जिंदा रहूंगा, फिक्र मत करो आप। मुझे बहुत से लोग मारना चाहते हैं, मुझे उसकी फिक्र नहीं है। अल्लाह जब तक इस जिंदा रखेगा जिंदा रहेंगे, जिस दिन जाने का टाइम आया जाएंगे। डर इस बात का है कि मरने के बाद उस खबर में क्या हिसाब किताब होगा। हमको मौत से कोई डर नहीं है। जब मैं दुनिया में आया हूं तो मेरी एक कान में एक अजां दी जा चुकी है, अब दूसरी अजां कब नमाज होगी नहीं मालूम। मगर मेरे भाई याद रखो, ये मैं जितनी भी बात आपके सामने रखा हूं इस पर गौर करो। और बीजेपी से, इनके नापाक अजाइम से हमको डरने की जरूरत नहीं है, बल्कि मैं झारखंड की जनता से अपील कर रहा हूं, मैं भारत की जनता से अपील कर रहा हूं, जिन्होंने नरेंद्र मोदी को अपना समझकर वोट दिया, जिन्होंने नरेंद्र मोदी को 306 एमपी
उनके कामयाब किया करवाया। बताओ मोदी के ताल्लुक से बीजेपी कहते हैं कि मोदी है तो मुमकिन है, मगर मैं झारखंड में खड़े होकर पूछता हूं, अगर मोदी है तो झारखंड में प्यास क्यों नहीं है? अगर मोदी है तो झारखंड में बिजली क्यों नहीं है? 5 घंटे 6 घंटे बिजली आती। मोदी जी, ये आपकी महिलाओं से मोहब्बत है कि झारखंड का कोयला इस्तेमाल होता है बांग्लादेश की बिजली के लिए? क्यों होता है बताओ आप? क्योंकि जो कंपनी बनाती है वो मोदी जी के करीबी दोस्त हैं, उनके नाक के बाल हैं। कोयला झारखंड का और बिजली बांग्लादेश की, और फिर हम मुसलमानों से कहते हैं ये बांग्लादेशी है, हमारा कोयला तुम इस्तेमाल कर रहे, बांग्लादेश को दे रहे हैं बिजली के लिए, और हम अंधेरों में, झारखंड की आवाम अंधेरों में जिंदगी अपनी गुजार रही। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, कौन कौन सी दास्तान यहां पर रघुवर की है। आज से 5 साल पहले बीजेपी के लोग कहते थे कि हर घर रघुवर, अब तो कह रहे हैं कि कोई घर में घर रघुवर का नाम ही मत लो। माने कोणार्क डैम बनाते हैं, 2,500 करोड़ का डैम बनता है। कितना? 2,500 करोड़ का। मेरी मां और बहनें सुनो, यहां पर बीजेपी की सरकार 2,500 करोड़ रुपये आपके पैसे से एक पानी का डैम बनता है। मुख्यमंत्री डैम का इफ्तिताह करते हैं, इनॉग्रेशन करते हैं, उसके चंद घंटों के बाद डैम की दीवारें गिर जाती हैं। तो मुख्यमंत्री और बीजेपी के लोग कहते हैं कि गलती बीजेपी की नहीं, चूहों ने डैम के दीवारों को खा लिया। बड़े तेज चूहे थे ये, बड़े कमीने थे ये चूहे, बड़े बदमाश थे ये, कि इंसान का टैक्स पेयर का पैसा ये खा गए। और हमारे वजीर आजम दिल्ली में बैठकर बोलते हैं, बल्कि इसरो के साइंटिस्ट के पास चले गए कि जाकर देखना चाहते थे कि हमारा सैटेलाइट चांद पर कैसे उतर रहा है। हिंदुस्तान के वजीर आजम चांद पर सैटेलाइट उतरने के लिए चले गए, मगर दिल्ली के सल्तनत पर बैठकर आपको यह नहीं दिखा कि चूहे 2,500 करोड़ खा गए? मोदी जी, ये आपके चूहे हैं, ये आपके पार्टी के चूहे हैं, आप इन चूहों को नहीं पकड़ सक रहे। इन चूहों को पकड़ो जो 2,500 करोड़ रुपये का गबन कर चुके हैं। कोई बात नहीं करता, क्या जेएमएम के लोग, क्या कांग्रेस के लोग, क्या जेवीएम के लोग बात करेंगे इन चूहों की जो 2,500 करोड़ रुपये खा गए? नहीं करेंगे, इसलिए कि चूहे इनके घर में भी जाकर कभी बैठते हैं। अब मैं आपसे अपील करने आया हूं कि यह हाल हो चुका है। और मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं आपसे यह भी बताना चाहूंगा कि बड़े अफसोस के साथ आपके सामने इस बात का जिक्र कर रहा हूं, बड़ी तकलीफ के साथ और बड़े गम में डूब कर आपके सामने इस बात को रख रहा हूं कि हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री, कल उनकी सरकार हमारे मुल्क की सबसे बड़ी पंचायत सांसद लोकसभा में एक बिल को पेश करने जा रही है। वो कानून अगर बन जाएगा तो मेरी मां और बहनों, वो कानून ये कहेगा कि हिंदुस्तान की सिटीजनशिप सबको मिल सकती है, हर मजहब के मानने वाले को मिल सकती है। अगर कोई हमारे हिंदू भाई हैं उनको सिटीजनशिप मिलेगी, कोई हमारा सिख भाई है तो उसको मिलेगी, कोई ईसाई है तो उसको मिलेगी, कोई पारसी है तो उसको मिलेगी, अगर किसी को नहीं मिलेगी तो मुसलमान को नहीं मिलेगी। नहीं मेरे भाई, ये थाली मारने के लिए नहीं कह रहा हूं, मैं अपनी तकलीफ का इजहार अगर अपनों के दरमियान में नहीं करूं तो क्या मैं गैरों की बस्ती में जाकर अपनी बात को रखूं? ऐसा कानून बनाने जा रहे हैं, बताना ये चाह रहे हैं कि हिंदुस्तान में इस्लाम का कोई, इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, सबको सिटीजनशिप देंगे सिवाय मुसलमान को नहीं देंगे। ये बाबा साहिब अंबेडकर के बनाए हुए संविधान के खिलाफ है, ये हमारे संविधान की दफा 14 और 21 के खिलाफ है। हमने संविधान को जब बनाया तो हमने कहा कि मुल्क मजहब के नाम पर नहीं बनेगा,
पाकिस्तान बना है, मैं मानता हूं पाकिस्तान बना है जिन्ना के झूठे पैगाम की बुनियाद पर। हमारे बुजुर्गों ने और तुम्हारे बुजुर्गों ने मोहम्मद अली जिन्ना के पैगाम को ठुकराया। हमने टू नेशन थ्योरी को नहीं माना, हमने कहा कि हम टू नेशन थ्योरी को नहीं जानते, हम नहीं मानते, हम हिंदुस्तान और भारत के मानने वाले हैं। हमने हिंदुस्तान को इसलिए पसंद किया क्योंकि सरजमीन में सुल्तान हिंद काजा अजमेरी आराम फरमा रहे हैं। हमने सरजमीन को इसलिए माना क्योंकि इन कब्रस्तानों में आज ही हमारे अब्बा और हमारे दादा, हमारे परदादा सीना तान कर सो रहे हैं। हमने कहा कि हम अपने अब्बा और बाबा के सरजमीन को छोड़कर नहीं जाएंगे। मगर आज ऐसा कानून बनाने बीजेपी जा रही है कि भारत का सिटीजनशिप सबको मिलेगी, सिर्फ मुसलमान को नहीं मिलेगी। क्या इसलिए हमने इस मुल्क को आजाद करवाया था? क्या इसलिए हमने मौलाना अबुल कलाम आजाद के उस तारीखी तकारीर के जुमलों पर यकीन किया था जो उन्होंने दिल्ली की जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर खड़े होकर मौलाना ने कहा था? सुनो हिंदुस्तान के मुसलमानों, उन्होंने कहा था कि तुम हिजरत के मुकद्दस नाम पर फरार की जिंदगी मत गुजारो। बताओ, हमने मौलाना के पैगाम को सुना, अपनाया, और आज 70 साल के बाद तुम हमसे कहते हो कि मुसलमान को सिटीजनशिप नहीं मिलेगी, इस्लाम का भारत से कोई ताल्लुक नहीं। अरे ताल्लुक है, अटूट रिश्ता है और सुबह कयामत तक रहेगा इंशाअल्लाह ताला। मैं मौलाना अबुल कलाम आजाद के उस तारीखी तकारीर के जुमले को दोहरा रहा हूं। मौलाना ने कहा था कि इस्लाम का इस मुल्क से 70 साल पहले मौलाना आजाद ने कहा था कि इस मुल्क का 1000 साल से रिश्ता इस्लाम का भारत से। मौलाना यह भी कहा था कि तारीखी सिविलाइजेशन है भारत, 4000 साल का रिश्ता हिंदुइज्म का इस मुल्क से है और 1000 साल का रिश्ता इस्लाम का इस मुल्क से है। और आज मोदी की सरकार यह कहती है कि मुसलमान और इस्लाम का इस मुल्क से कोई ताल्लुक नहीं है, तुमको सिटीजनशिप नहीं दी जाएगी। बताओ मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, संविधान की खुली खिलाफ वर्जी की जा रही है, बेसिक स्ट्रक्चर की खिलाफ वर्जी की जा रही है। अरे भारत का इस्लाम से ताल्लुक है और रहेगा। ये ताजमहल की खूबसूरती ये किसकी दी हुई है? ये लाल किला किसका बनाया हुआ है? ये कुतुब मीनार की ऊंची मीनारें क्या पुकार पुकार कर तुमसे कहती है? बताओ हमको, बताओ हमको, ये क्या कहती है? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, इस तरह का एक काला कानून बनाने जा रहे हैं हिंदुस्तान के वजीर आजम। बताना ये चाह रहे हैं कि इस मुल्क को मजहब के नाम पर डिवाइड किया जा रहा है। हमको पाकिस्तान से क्या करना है? हमको अफगानिस्तान से क्या करना है? हमको बांग्लादेश से क्या करना है? हम तो भारत से हमको मतलब है और भारत से ही मतलब रहेगा। हमको जीना यहां, मरना यहां, इसके सिवा जाना कहां? ये हमारा मुल्क है और हमारे ही मुल्क में, हमारे ही घर में हमको दूसरे दर्जे का शहरी नहीं बल्कि हमको स्टेटलेस बनाने की कोशिश की जा रही। मैं जिम्मेदारी के साथ तुमसे कह रहा हूं, डराने के लिए नहीं कह रहा हूं, ये सिटीजन अमेंडमेंट बिल के बाद पूरे मुल्क में मोदी और अमित शाह मिलकर एनआरसी लागू करेंगे। और एनआरसी में जिसके पास कागज नहीं होगा उससे कहा जाएगा कि तू भारत का वासी नहीं। गरीबों पर जुल्म किया जाएगा, सबको लाइन में खड़ा कर दिया जाएगा। दुनिया में एक ही मुल्क है जो मजहब की बुनियाद पर सिटीजनशिप देता है, वो इज़राइल। एक जालिम मुल्क है जो मासूम फलस्तीनियों पर जुल्म करता है, आए दिन उन पर गोलियां बरसाता है, आसमान से तैयारों से बमबारी करता है। क्या यह गांधी का मुल्क, ये सुभाष चंद्र बोस का मुल्क, ये मौलाना आजाद का मुल्क, ये नेहरू का मुल्क, ये अंबेडकर का बनाया हुआ संविधान के हमको लाकर मोदी जी आप इज़राइल के सफ में खड़ा कर देंगे? ये भारत की तौहीन होगी, ये गांधी की तौहीन होगी, ये अंबेडकर और संविधान बनाने वालों की तौहीन होगी। मैं आपसे वादा कर रहा हूं कि संसद में मैं इसकी मुखालिफत करूंगा। अल्लाह ने जितनी मुझे ताकत दी है मैं उतनी मुखालिफत करूंगा, और जब तक मैं जिंदा रहूंगा मैं इस बिल की मुखालिफत करता रहूंगा। रोड पर आऊंगा, अगर मैं रोड पर आऊंगा तो क्या तुम मेरा साथ दोगे मेरे भाई? हमको अब निकलना पड़ेगा, बहुत खामोशी हो चुकी है। अदालत के दरवाजे पर भी जाकर हम खटखटाएंगे,
अदालत के सामने जाकर अपनी अर्जी को रखेंगे और कहेंगे कि देखिए यह बेसिक स्ट्रक्चर का वायलेशन है। केशवानंदा भारती केस में सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि फंडामेंटल राइट को कोई हाथ नहीं लगा सकता। आज मोदी की हुकूमत इस तरह का एक काला कानून बनाने जा रही है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, इसीलिए इस पुराशुभ दौर में जरूरी है कि आप मुत्तहिद रहें और डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। डरना है तो सिर्फ अल्लाह से डरना है, किसी से नहीं डरना है। यकीनन कानून की इज्जत करिए, कानून को मत तोड़िए, मगर ये बीजेपी और आरएसएस के जो काले मंसूबे हैं इनसे हमको खौफ खाने की जरूरत नहीं है। इंशाअल्लाह ताला ये काले बादल हटेंगे, छटेंगे इंशाअल्लाह ताला। मुझे पूरा यकीन है कि जो लोग आज जुल्म कर रहे हैं अल्लाह इनको इनके जुल्म से इनका खात्मा करेगा इंशाअल्लाह ताला। मुझे यकीन है कि ये मुल्क की सरजमीन पर आज भी एक बड़ी तादाद में हमारे हिंदू भाई आज भी रहते और कल भी रहेंगे, जो गांधी को मानने वाले हैं, जो अंबेडकर पर मर मिटने वाले हैं, जो संविधान को अपने सीनों से लगाए रखते हैं। मुझे यकीन है कि इस मुल्क का मुस्तकबिल इंशाअल्लाह अच्छा रहेगा, मगर उसके लिए मेरे भाई आपको और हमको मुत्तहदा तौर पर अपने एक वोट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। आज कल तक झारखंड की सरजमीन पर तुम्हारे पास कोई मुतबादिल नहीं था, आज एक मुतबादिल आया है जिसका नाम मजलिस है, जिस तुम्हारे दरमियान में तुम्हारा एक दीवाना भाई खड़ा है जिसका नाम मौलाना मोहम्मद रजवी है। आप रजवी साहब का साथ दीजिए, एक एक वोट का इस्तेमाल करिए ताकि हम अपनी आवाज को झारखंड की विधानसभा में पहुंचा सकें, इंसाफ के लिए लड़ सकें, अपने हुकूक को मनवा सकें। मैं फिर से आपका शुक्रिया अदा करता हूं। वाखरु दावान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।